अगर दुनिया में ऐसे पौधे आ गए तो असली पौधों को कोई पूछेगा भी नहीं। आज के दिन यह लड़का भी फोन में ऐसे पौधे को देख रहा होता है, जिसके बाद इस लड़के को विश्वास नहीं होता और वह पौधों को ऑर्डर कर देता है। पौधों के आने के बाद उनकी अनबॉक्सिंग करने लगता है और अनबॉक्सिंग करने के बाद सब पौधों को सेट करने लगता है। पर उसे पहले अगर आप लोग एक साफ लड़के हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर आप एक गंदे लड़के हो तो आप इस वीडियो को दूर रहो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी वीडियो को गंदा लड़का देखें। और अंत में यह गैजेट काम कर जाता है और अंत में इन पौधों पर फूल लग जाते हैं।